जयपुर के सवाई मानसिंह अस्पताल के ट्रॉमा सेंटर के आईसीयू में लगी आग। हादसे में 6 मरीजों की मौत। ओडिशा के कटक में 2 समुदायों के बीच हिंसा के बाद तनाव। 13 थानों में 36 घंटे के लिए लगाया गया कर्फ्यू। 24 घंटे के लिए इंटरनेट सेवा बंद। हिंसा के विरोध में वीएचपी का आज बंद। यूपी के 2 जिलों में मुठभेड़। फिरोजाबाद में 2 करोड़ की लूट का आरोपी नरेश ढेर कस्टडी से हुआ था फरार। तो सहारनपुर में 1 लाख रुपए का इनामी बदमाश इमरान ढेर। कफ सिरप से बच्चों की मौत के बाद एक्शन में केंद्र सरकार। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने कफ सिरप की गुणवत्ता और इस्तेमाल को लेकर राज्यों को दिया निर्देश। कहा, दवा कंपनियों को नियमों का सख्ती से पालन करना होगा, वरना रद्द होंगे लाइसेंस।